हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरे चैनल में तो दोस्तों आज मैं बात करने वाली हूं नैचुरल पिंकिश लिप्स के बारे में आपने ज्यादा तर देखा होगा कि होटों का फट ना होट डैमेज होना जड़ा सा मौसम चेंज हुआ नहीं कि होट फटने लग जाते ह ये हाल चाहें लड़कियों के साथ हो चाहें लड़कों के साथ सभी को नैचुरल लिप्स अच्छे लगते हैं उनकी चमक जो है वो पसंद होती है लिप्स्टिक लगाने से भी कैमिकल के कारण खास तोर पर लड़कियों की जो होटों की चमक है वो धीरे धीरे चली जाती ह होट बेजान नजर आते हैं आज आपको बहुत ही आसान और नेच्चुरल तरीका बताने जा रहे हूँ जिसको अपनाने से आपके होटों की चमक वापस आ जाएगी और होट गुलाबी नजर आएंगे खुशूरत नजर आएंगे और पिंकिश भी हो जाएंगे ये तरीका लड़कों के लिए भी अपनाने में काफी कारगर साबित हुआ है होट अट्रैक्टिव हो जाएंगे क्या करना है ये मैं आपको बताती हूँ एलोवेरा का एक पत्ता ले लीजे आप उसको काट लीजे अगर आपके घर में लगा है तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि नैचूरल जो अलोवेरा का पत्ता होता है उसकी बात ही अलग है उसका जल आप निकाल कर रख लें और थोड़ा सा अलोवेरा जल लीजे अपने लिप्स पे हलके हलके हाथों से रब करिए लगाईए और उसे लगा रहने दें वाश ना करें राध भर लगा रहने दें क्योंकि सोने से पहले आप अगर इसको लगाएंगे तो रात भर लगा भी रहेगा आप आराम से सो जाएए और सुबह वाश करिए उसके साथ आपको एक काम और भी करना है अपनी नाभी पे सरसों का तेल जरूर लगाएं दो बून अगर सरसों का तेल आपके घर पे नहीं है तो आप नारियल का दो बून तेल भी ले सकते हैं इससे भी जो लिप्स हैं वो काफी हद तक नहीं फटेंगे ये भी एक कारगर जो तरीका है वो आजमाया है काफी लोगों ने और काफी फायदा भी हुआ है तो इससे आप देखेंगे दो-तीन दिन में ही इस तरीकों को अपनाने से आपको अपने लिप्स पे खुद ही फर्क नजर आएगा ये तरीका आप दो-तीन दिन में आप जब आजमायेंगे तो आपकी जो नेचुरल ब्यूटी है लिप्स की वो वापस आने लगेगी तो इसे लड़के और लड़कें दोनों ही अपना सकते हैं कोई साइड इफेक्ट नहीं है बस दो मिनट का काम और आपके नेचुरल ब्यूटी लिप्स जो हैं वो काफी खुबसूरत लगने लगेंगे तो दोस्तो आज मैंने इस वीडियो में यही जानकारी दी कि आप अपने लिप्स की ब्यूटी को कैसे बरकरार रख सकते हैं नेचुरल तरीके से अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे शेयर करना बिल्कुल ना भूद दिये मिलूंगी मैं आपको एक नई जानकारी के साथ थैंक्यू